गाइज एक भाई का कमेंट आया है कि भाई जो हम इमोजी ऐड करते हैं वीडियो में उसमें पॉप वाला साउंड इफेक्ट आता है, तो उस साउंड इफेक्ट को कैसे डाउनलोड करें। तो इस वीडियो को लास्ट तक वॉच कर लीजिएगा और चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आपको क्या करना है, यूट्यूब पर आपको सर्च करना है पॉप साउंड इफेक्ट। इतना सर्च करने के बाद आपको फिल्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके क्रिएटिव कॉमन करके ओके कर देना है। इसके बाद आपके सामने यह वीडियो आएगी। इस वीडियो पर मैं क्लिक करता हूँ। यह वाली वीडियो आप डाउनलोड कर सकते हो। यह वाली वीडियो आपको डाउनलोड कर लेनी है। गाइज कॉपीराइट फ्री वीडियो है। इस वीडियो के पॉप इफेक्ट को आप यूज कर सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो पहली बार आए हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, धन्यवाद।